अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं हम? खैरियत से हैं? जी, आज मैंने मशीन लगाई थी। सुबह से कपड़े धो लिए मैंने। बारिश का भी मौसम हो रहा है, देखें। ये अंदर मैंने रस्सी बांधी है क्योंकि बाहर गेरली में मैंने कहा बारिश हो जाए, ऊपर छत पे भी नहीं लेकर गई। कुछ यहाँ मैंने ग्रिल के साथ लगा दिए, देख रहे हैं जी। ये वाला जो आइडिया हमें बारिश के दौरान आया था। जैसे कपड़े धोकर हटे, बारिश हुई, ऊपर भागे, ऊपर से उठाए, पीछे गैलरी में से उठाए। फिर मैंने क्या किया, ये रस्सी बांधी अंदर, पूरी गैलरी से लेके पूरा, देखें। ये अब माशाल्लाह आराम से कपड़े सूख जाते हैं। आज भी इसी तरह हुआ। जैसे कपड़े डालने लगी, बारिश का मौसम हो गया, तो फिर मैंने कहा चले यहीं डाल लेती हूँ। अजहान की भी छुट्टी है, बाहर गया हुआ है। शोर बहुत हो रहा है इसका, इसलिए मैंने कहा थोड़ी देर बाहर बच्चों के साथ खेल ले, दिखा रहा हूँ। अजहान, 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 इधर आओ। बाहर बैठा हुआ है। अजहान, कबीर, अजहान को भेजो। बस मसरूफ़ बच्चों के साथ, इस वजह से। ये देखें, मैं आपको दिखाऊं। ये गैलरी में से लेके, देख रहे हैं आप, गैलरी में से लेके मैंने ये अंदर कमरे में से बाहर बरामदे तक मैंने पूरी रस्सी बांधी थी। इस तरह आराम से कपड़े सूख भी जाते हैं, फिर स्मेल भी नहीं आती गीलेपन में। ये देखें, ये आ गए। कहाँ थे? सुनिए, आवाज़ नहीं आ रही थी ना मेरी? आई है? क्या खेल रहे हो? इधर आओ, इधर आओ, मेरे सामने तो आओ, सामने आओ। क्या खेल रहे हो? इधर लेकर आओ, इधर लेकर आओ, इधर लेकर आओ, इधर, इधर रखो। ये देख रहे हैं अजहान के कंचे। ये आजकल बच्चों ने ना कंचे शुरू किए हुए। छुट्टी वाले दिन खोलो खोलो खोलो, ये देखें, हाथ से खोलते हैं, हाथ से। हाँ, हाथ से खोलते हैं। ये देख रहे हैं इसने। ये पतंग भी देख रहे हैं आप, इसकी पतंग भी पड़ी हुई है। और ये देखें, ये अभी कंचे ढूंढ रहा है, देख रहे हैं आप? दिखाओ ना, हमें भी दिखाओ। ये देखें, ये देखें, ये कंचे इसके ना भरे हुए, देख रहे हैं। कहाँ लेके, किसके साथ खेल रहे हो? किसके साथ? कौन सा दोस्त है? बुलाओ इधर, मैं देखूं। इधर बुलाओ, मैं देखूं ज़रा। कबीर को इधर बुलाओ, बुलाओ। वो देखें, इधर बुलाओ, इधर। कबीर इधर आओ। साविश, ये देखो, सामने आओ, इधर आओ। ये इधर आओ, इधर इधर इधर, सामने आओ, सामने। ये अजहान के दोस्त, ये लोग, ये आप लोग कंचे खेल रहे हो। ये देखें, ये सब ना, ये लोग अभी कंचे खेल रहे हैं, देख रहे हैं। ये दोस्त हैं इसके। साविश आओ, ये साविश बैठा हुआ है, दिख रहा है साविश? ये देखिए, ये सब कंचे खेलने में लगे हैं। दूर नहीं जाना चाहिए, यहीं पे खेलना, दूर नहीं जाना। गली में इसको इजाज़त दे देती हूँ क्योंकि चलें छुट्टी है तो बच्चों के साथ खेल लेता है। मैं भी यहाँ इसकी आवाज़ सुनती रहती हूँ कि कहीं दूर तो नहीं जा रहा। कह रहा है मम्मा मुझे बिरयानी खानी है। मैंने बोला कल बनाऊँगी, क्योंकि आज मैंने कपड़े धो लिए, थकी हुई हूँ। अब मैंने दाल बनाई है इन लोगों के लिए, और अपने लिए मैं अभी शिमला मिर्च और आलू बनाऊँगी। अपने लिए मैं थोड़ा सा वो कर लूँगी वेजिटेबल। मैंने कहा ये गोश्त, मुर्गियाँ, ये चीज़ें खा खा के ना बहुत ज़्यादा शुगर हाई हो गया मेरा। करेले मंगवाए थे, करेले यहाँ से वो सब्ज़ी वाले के पास अच्छे नहीं थे, इस वजह से फिर मैंने कहा चलें, मैं शिमला मिर्च पड़ी हुई थी, थोड़ी सी बंद गोभी, ये सारी चीज़ें मिक्स करके, आलू थोड़े से डाल के, तो फिर मैं अपने लिए चाइनीज़ डिश बनाऊंगी। ठीक है, चलें, जब तक कि इनके बाबा भी आ जाते हैं खाने के लिए, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। ठीक है।
चलिए देखिए, मैंने अपने लिए ये वेजिटेबल सालन तैयार किया है, चाइनीज़। ठीक है, और इनके लिए मैंने दाल बनाई है काली मिर्चों में। और ये बैठे हुए अजहान अली। ठीक है, और ये इनके बाबा भी आ गए खाना खाने के लिए। और अचार देखें, ये जिन्होंने अचार लाया है ना, उनको बहुत शौक़ होता है कि कोई मेरी चीज़ भी जिक्र कर दो। ये एजाज के अचार हैं। ठीक है, पता नहीं कौन सी जगह है ये, शिकारपुर का है, शिकारपुर का अचार है, बहुत मशहूर अचार है ये। एजाज नाम है इसका। देखें अचार अच्छा लग रहा है ना, ये भी देखें कैसा लग रहा है। चाइनीज़ लुक दिया है इसको मैंने, काली मिर्चें, जीरा वीरा ये सब चीज़ें डाल, क्योंकि हमारे यहाँ ना लाल मिर्चें नहीं खाई जाती, हरी और काली मिर्चें खाई जाती। ठीक है, आज आपसे सारी तफसील मैंने आपको बताई कि आज सारा दिन मैंने क्या क्या किया। ठीक है, चलें अभी कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अपना ख्याल रखिएगा। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और बेल का बटन ज़रूर दबाइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।